हाँ, स्टार्ट। Good morning, everyone. My name is ऋषभ कसाना. I am telling you the news. राजस्थान कांग्रेस के दो गैर विरोधी नेताओं ने साथ में की अगवानी. विधायक ने मंत्री को कहा चोट. थैंक यू. बस, this much. Hindi news. Where is the weather report? Today weather is minimum 30, maximum 34 degrees Celsius, minimum 28 degrees Celsius. Thank you. It is Hindi news or English news you are reading? Which news you are reading? Hindi news. And you are telling in the English. Why? In the Hindi news, you should say in the Hindi only. You should use the Hindi only, not English. Tell in Hindi. आज का तापमान लगभग 38 डिग्री सेल्सियस है. लगभग पता नहीं तुमको? हाँ, लगभग क्या है? अधिकतम कितना है? अधिकतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस. हाँ, न्यूनतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस. न्यूनतम 34 है. न्यूनतम मतलब जानते हो आप? मिनिमम हाँ 24 डिग्री सेल्सियस. हाँ, अधिकतम मतलब मैक्सिमम. मैक्सिमम बताओ अधिकतम तापमान 34 डिग्री सेल्सियस. हाँ, एक कीप गाइड. और न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस. गो.